दोस्तों, घरेलू प्रयोगों की श्रृंखला में फकड़ी नुस्खे जो बड़े लाजवाब हैं और मेरे परखे हुए हैं वो मैं आपको दे रहा हूँ। पहला नुस्खा दे रहा हूँ मैं आपको। जुखाम, खांसी, गले में खराश, अपन जो देसी नमक होता है जिसे सांबर नमक बोलते हैं, सफ़ेद, ये नहीं कि आप टाटा या बाटा का ले आए। डली आती है, डली देसी नमक की इतनी बड़ी डलियाँ आती है। तो करीब 4 ग्राम 2-3 ग्राम डली तवे के ऊपर डाल दें आप, और डाल करके और मंद आंच से उसको गर्म करते रहें। उसका रंग जब भूरा हो जाए, कत्थई रंग हो जाए, तो उतार करके उसको रख लें। उसके बाद 2 चने के बराबर कच्ची फिटकड़ी तवे पे डाल दें। जब उसका फूला बन जाए तो वो भी उतार के रख लें। फिर दोनों को पीस लें। पीस करके एक छोटी डिब्बिया के अंदर भर लें। एक चने के बराबर कटोरी में डाल के और शहद से सुबह है, दोपहर, रात को एक दिन चाटने से ही जुकाम, खांसी और बुखार जो वायरल है ठीक हो जाते हैं। ये नुस्खा आजमाया हुआ है और इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट की चीज़ नहीं। अगर कोई एक दिन में नहीं होती या आराम आता है तो दूसरे दिन भी ले सकता है, इससे ज़्यादा नहीं।